बीते 3-4 दिनों से सागर जिले में रुक रुक कर हो रही जोरदार बारिश से जिले के सभी नदी नाले उफान पर चल रहे हैं। ऐसे में सागर जिले की रहली की सुनार नदी में नहाते समय एक वृद्ध के बह जाने की घटना सामने आई है। होटल द ग्रैंड पैलेस, लग्जरी डिलक्स रूम, स्वीट रूम, डोरमेट्री हॉल, कॉन्फ्रेंस हॉल, सीसीटीवी से सुरक्षित कैंपस, विशाल पार्किंग एरिया, प्योर वेज फैमिली रेस्टोरेंट। घटना उस समय की है जब ककरी वार्ड के रहने वाले 73 साल के धर्मदास पाल सुनार नदी के बंधा घाट पर नहाने गए थे। तभी नदी के तेज बहाव के कारण बह गए। लोगों ने नदी में बहते देख पुलिस को जानकारी दी, जिसके बाद पुलिस ने तुरंत मौके पर पहुंचकर वृद्ध की तलाश शुरू कर दी, लेकिन वृद्ध का कुछ पता नहीं चल सका। जानकारी के अनुसार शाम 5 बजे गढ़ाकोटा में सुनार नदी के पुल पर एक शव को बहते देखा गया, जिसके बाद पुलिस आसपास के घाटों पर लगातार तलाश कर रही है। खबर पढ़े जाने तक शव का पता नहीं चल सका। अभी भी तलाश लगातार जारी है। रवि सोनी, सागर टीवी न्यूज। होटल द ग्रैंड पैलेस, लग्जरी डिलक्स रूम, स्वीट रूम, डोरमेट्री हॉल, कॉन्फ्रेंस हॉल, सीसीटीवी से सुरक्षित कैंपस, विशाल पार्किंग एरिया, प्योर वेज फैमिली रेस्टोरेंट। स्थान भोपाल रोड, सागर। बुकिंग के लिए संपर्क करें